हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, हम देश के उन रत्नों की भी गाथा कहते हैं। कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं। पोरबंदर गुजरात तीर्थ में शांति दूत अवतार हुए, अहिंसा के अथक पथिक के जनमानस ने पांव छुए। करमचंद जी जिसे दुलार से मोहनिया भी कहते हैं, हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। कृषकाया मनोबल फौलादी, कृषकाया मनोबल फौलादी, पहचानी भारत नेखादी। चरखा चला जली विदेशी होली, जन गण मन मांगे आजादी। दांडी मार्च से नमक बनाया हम उसको गांधी कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। पराधीन भारत माता की मुक्ति का आह्वान किया, झुका फिरंगी भारत छोड़ा सविनय अवज्ञा नाम दिया। झुका फिरंगी भारत छोड़ा सविनय अवज्ञा नाम दिया। सत्याग्रह पर अडिग दूत को हम सब बापू कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। सत्य अहिंसा प्रतिमानों से विश्व शांति संदेश दिया, रंग नस्ल का भेद मिटाया हथियार बिना प्रतिकार किया। रंग नस्ल का भेद मिटाया हथियार बिना प्रतिकार किया। दमन विरोधी मूक स्वर से उपवास दृढ़ कर देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। सर्वधर्म सद्भाव को जिसने मानवता की रीढ़ कहा, सर्वधर्म सद्भाव को जिसने मानवता की रीढ़ कहा, उसको राष्ट्र की शक्ति माना अंग्रेज ने जिसको भीड़ कहा। ऐसे जनवादी सपूत को राष्ट्रपिता भी कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं। नडियाद गांव गुजरात आंगन में सोमनाथ आशीष फला, निडर सबल इस्पात प्रतापी स्थित प्रगजो नहीं टला। झवेर लाडवा की परछाई ना झुके ना झुकने देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। संकल्प अमिट विश्वास ध्रुव जो डरा नहीं संग्राम से, संकल्प अमिट विश्वास ध्रुव जो डरा नहीं संग्राम से, अखंड हिंद गण राज्य बनाया रक्तहीन क्रांति की शान से। 562 रियासतें पितृदेश विलय कर देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। बारदोली संघर्ष सफलता जनता ने सरदार कहा, बारदोली संघर्ष सफलता जनता ने सरदार कहा। ब्रिटिश हुकूमत झुकी विश्व ने भारत का विस्मार्क कहा। सत्याग्रह से स्वराज अखंड के स्वर प्रबल कर देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। आत्मत्यागी मितभाषी कर्मठ निर्भय चिंतक समाधान कुशल, स्वदेश हटी देशभक्त जो त्यागे राजभक्ति का श्रापित फल। भारतीय प्रशासनिक सेवा जन समर्थित करते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। अखंड एकता की प्रतिमूर्ति, अखंड एकता की प्रतिमूर्ति भारत रत्न से सम्मानित। राजनीति कूटनीति गुणी बल्लभ लोह पुरुष से भी नामित। ऐसे राष्ट्रवादी नेता को सरदार पटेल भी कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं।
हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, सतारा महाराष्ट्र की गोद ने एक क्रांति पुंज को थाम लिया, जिसने नारी उत्तंग भाल का परचम जगसिर मोर किया। खंडोबाजी की बेटी को भारतवासी प्रथम शिक्षिका कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सृजक बने हम उनकी गाथा कहते हैं। भारत माँ का शील धरे हर वंचित की आवाज बनी, सत्यशोधक समाज गढ़ा कलंक सहे पर कलंधनी। अंतस की पीड़ा लेखन में जिसके शब्द रवि सम दहके हैं, हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। पिछड़ों का सम्मान बढ़े कांधे पर बीड़ा उठा लिया, प्रथम बालिका विद्यालय का भारत को उपहार दिया। विधवा पुनर्विवाह के द्योतक कदम प्रेरणा देते हैं, हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। शिक्षा समय की पूंजी मानी, जन्मजात अधिकार कहा, पक्षपाती शिक्षा नीति का दंभ मिटा अहंकार ढहा। ऐसे अदम्य निर्भीक स्वर को सावित्री बा कहते हैं, हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। दिव्य दर्शना शरणागत की माँ वत्सला कहलाई, एक अनाम को नाम दिया यशवंत सुधा भी वरसाई। ममतामयी सावित्री को ही नव चेतना कहते हैं, पर हित पर मृत्यु वरण करे उसे विजेता कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, मध्य प्रदेश की महुधरा को, मध्य प्रदेश की महुधरा को एक नायक ने मान दिया, बुद्ध धम्म और संघ रत्न से पंचशील का पान किया। सुबेदार रामजी के बेटे को संविधान निर्माता कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। भारत माँ के सपूत ने छुआछूत के दंश सहे, भारत माँ के सपूत ने छुआछूत के दंश सहे, अस्पृश्यता से लोहा आंखों में उच्च शिक्षा के स्वप्न रहे। सयाजी राव विलायत की शिक्षा का गौरव देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। मनुज मनुज का अंतर पाटे, मनुज मनुज का अंतर पाटे, वो ज्ञान पथ दिखलाया, बहुजन की मुखर अभिव्यक्ति मूक नायक छपकर आया। मनुग्रंथ की छल नीति को शिखर चुनौती देते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं। प्रजातंत्र के प्रखर समर्थक समनागरिक अधिकार लिखे, प्रजातंत्र के प्रखर समर्थक समनागरिक अधिकार लिखे, एक नीति एक मूल्य मत से जाति भेद निर्मूल दिखे। ऐसे अंत्योदयी इतिहास पुरुष को बाबा साहेब कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। नौ भाषा के अनुगामी कानून विधा अंतर्यामी, नौ भाषा के अनुगामी कानून विधा अंतर्यामी, राष्ट्रध्वज में अशोक चक्र से बौद्धिसत्व के प्रणामी। बांध गढ़े शक्ति बढ़े ऊर्जा आयोग सृजित कर देते हैं। श्रमिक हितेशी समता प्रतीक को भारत रत्न भी कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सजग बने हम उनकी गाथा कहते हैं, हम उनकी गाथा कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं,
और कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। मक्का की पावन भूमि में एक आफताब ने जन्म लिया, मजहबी तालीम का जिसने परचम भी पुरजोर किया, और आदर्शों का मान लिए इस्लाम की संज्ञा देते हैं, और हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। भारत माँ का शीश गर्व से आज दृष्टिगत होता है, और ऐसे भविष्य दृष्टा का एक एक बीज पल्लवित होता है, और मानवता की लिखे इबारत उसको लेखक कहते हैं, और हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। आधुनिक शिक्षा की जिसने अपने कांधे पर नींव धरी, और नारी भी शिक्षित हो जग में अलख जगी हुंकार भरी, भारत जग सिर मौर बनाने वाला प्रहरी कहते हैं, और हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। जो रूढ़ी से बंधा नहीं वैज्ञानिकता अपनाता है, और कौमी एकता की कीमत पर वो आजादी ठुकराता है, ऐसे मौलिक वक्ता सिर्फ मौलाना ही हो सकते हैं, और हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। वाणी बुद्धि लेखन दर्शन का ओज हिलोरे लेता है, और एक जिस्म में प्रतिभा का नित नया समंदर देखा है, मौलाना को आजादी का नया प्रणेता कहते हैं, और युगों युगों तक राह दिखाने वाला नेता कहते हैं। हिंदुस्तानी रग रग में जो आज लहू संग बहते हैं, और कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं। जो कुशल राष्ट्र के सृजक बने, हम उनकी गाथा कहते हैं।